मैं हूँ डुडू शार्क, मैं अपने शार्क पापा के पास चली जाती हूँ। मैं हूँ पप्पू केकड़ा, मैं अपनी केकड़ी माँ के पास चला जाता हूँ। मैं हूँ टीपू एक्टोपस, मैं अपने एक्टोपस पापा के पास चला जाता हूँ। अरे बच्चों, तुम लोग अपने गलत मम्मी पापा के पास चले गए हो। मैं तुम्हें तुम्हारे सही मम्मी पापा के पास पहुंचाती हूँ। लेकिन उससे पहले अगर आप भी अपने मम्मी पापा से प्यार करते हो तो वीडियो को एक लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब कर दो। डुडू शार्क, ये तुम्हारे शार्क पापा है। पप्पू केकड़े, ये तुम्हारी केकड़ी माँ है। और टीपू एक्टोपस, ये तुम्हारे एक्टोपस पापा है।